देखिए दोस्तों, जिस तरह जो हम धान का जिक्र करते हैं वो धान हमारा, ये रहा हमारा धान। और ये हमारा मिल है जिसमें धान कुटाएंगे हम लोग। बट इधर देख रहे हैं मेरा भाभी कितना खट रही है और इधर भैया क्या हाल में, वो अभी दिखाते हैं आपको। ठीक है, लाइन पर बने रहे। देखिए दोस्तों, सास और बहू का ताकत। मेरा भाभी कितना ताकत से उठा नहीं पा रही है बेचारी, और बेचारा कहाँ पे वो भी दिखाते हैं क्या हाल में। देखिए परेशान हो गई है, और एक उधर सोया हुआ है, उसका तो कोई पता ही नहीं चल रहा है। अभी दिखाते हूँ कहाँ पे है। तो देखिए दोस्तों, इसका हाल देखिए इधर किस तरह का। आपको इसका ना वो खर्राटे सुनाते हैं, देखिएगा। सुन रहे हैं इसका खर्राटे। ओ भैया जी, हेलो, उठ जाइए, सुनिए। और वहाँ मशीन आ गया धान कूटने वाला, उठ जाइए, उठ जाइए। देखिए दोस्तों कैसे सोया हुआ है ये, वो सुनता ही नहीं है। उठ जाइए, उठ जाइए। देखिए सुबह भी हो गया, इधर देखिए सूरज भगवान भी उग गया। देखिए, चलो उठ जाइए, उठ जाइए। अभी प्रैंक हो रहा है आपके साथ, अभी उठ जाइए। अभी सोना नहीं है, उधर हम काम करते करते यस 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 यस, ये महाराज जी उठ जाइए। अरे 3:30 बज गया, हम तो 2:30 बजे का टाइम दिया था ना। उठ जाइए, उठ जाइए जल्दी जल्दी। घर में उधर मिल आया है धान कुटाने के लिए, उधर काम करते करते हम परेशान है। उधर आई तक महाराज जी मर देखिए अभी तो सोया हुआ है, 4:30 बज गया है। ऐसा कोई सोता है? समझाइए इसको, सुनता तो है नहीं। और अभी भी कोई फर्क पड़ रहा है, देख रहे हैं। देख सकते हैं प्रैंक बड़ा जोरदार हो जाएगा। उठ जाइए, अभी सोना नहीं है दोबारा। हाँ, ये पकड़े, वो फोन पकड़िए, फोन पकड़िए, उठ जाए। मिल आया, देख सकते हैं दोस्तों, कितना उठा रहा है, कितना कोशिश कर रहे हैं, फिर भी देखिए इधर लगता है कितना मंतल है। सोने ही नहीं देगा अभी। मिल आ गया बाहर में। हम लोग वहाँ बोरा वोरा करके रेडी कर दिया। आपको कहीं जाना है, बकरा बोरा लाने, चावल रखेंगे, बोरा आने जाएंगे। देखिए फाइनली दोस्तों, हमने उठा दिया इसको। बहुत सो लिया, चलते हैं काम करने के लिए। चलिए, टाइम से बैठने का सोचने का नहीं है, उधर जाइए फटाफट। देख सकते हैं दोस्तों, कितना कितना बलगन करते करते अभी उठाए। देखिए इधर हम लोग, देखिए इधर